आज हम अलग अलग रेफ्रिजरेंट का एयर कंडीशनर में सक्शन डिस्चार्ज और स्टैंडिंग प्रेशर क्या होता है उसको स्टडी करेंगे। सबसे पहले 410A सक्शन प्रेशर 118 psig, डिस्चार्ज प्रेशर 290 से लेके 480 psig, स्टैंडिंग प्रेशर 255 psig। देन R32 सक्शन प्रेशर 119 psig, डिस्चार्ज प्रेशर 380 से लेके 500 psig, स्टैंडिंग प्रेशर 265 psig। देन 407C सक्शन प्रेशर 62 psig, डिस्चार्ज प्रेशर 275 से लेके 340 psig के बीच में होता है, स्टैंडिंग प्रेशर 177 psig। 134A सक्शन प्रेशर 35 psig, डिस्चार्ज प्रेशर 150 से लेकर 200 psig, स्टैंडिंग प्रेशर 95 psig। R22 सक्शन प्रेशर 69 psig, डिस्चार्ज प्रेशर 250 से लेकर 300 psig और स्टैंडिंग प्रेशर 156 psig इतना होता है।